बड़ी देख तो ये बड़ा पाओ आप क्या सर बांधा रोड तो बंद ही होगा वो आ रहा भाई मोटा ही है मोटा ही
ओ ए आओ तगड़ा पानी सेवबाग पुल अपनी अंतिम सांसें लेता हुआ पानी पड़ू वीडियो कॉल भयंकर है भाई भयंकर सिलेंडर वगैरह गए गए गए
कत्ती 2 मिनट में भेजता मैं। ठीक है ओके। अब कर सारे फोन को। सेहवाग पार्क नदी के पानी से हुआ तहस नहस। पर देख ले है वो पर देख पेड़ पूरे पूरे पेड़ चले हैं। ब्यास नदी का कहर। दवाई मचा दी इसमें तो ये हाईवे हो गए, सब कुछ बंद हो गया ओए। ये खतरनाक दवाई भाई। ऐसे ही रहा तो चला जाएगा ये सारा सिस्टम। पार्क होगा या पुल होगा, बड़े बुरा हाल है। अभी थोड़ा 2-3 नाले आए ना। हाँ अभी 2-3 ही है। अब आज दिन भर बारिश हुई तो क्या पता और भी आ जाने। दिन भर है 400%। हाँ वही।
भर देते नहीं है भरुआ तो मारने बड़ी बुरी। ये तो प्रशासन नहीं कर सकता कुछ है ना। भारी बारिश के बाद मौसम खुलता हुआ और मौसम का कुछ नज़ारा, मनमोहक नज़ारा। जगह जगह बारिश का कहर, पूरे पहाड़ों को नीचे गिरा के ये बारिश लेके आई है और लोगों के खेत सब तबाह कर दिए हैं। बहुत भारी नुकसान कर दिया इस बारिश ने। इतना नुकसान आज से पहले कभी नहीं हुआ था कुल्लू में। जगह जगह लैंडस्लाइड और नाले आए हुए हैं जिससे सारा एरिया नष्ट हो गया है, नष्ट। भारी नुकसान हुआ लोग को बार ट्रक नुकसान प्रॉब्लम में भयंकर नुकसान भाई। छुरुडू पोर्शन सारा नठू टोटल। देखिए जगह जगह रोड ब्लॉक कर दिए गए हैं इस मुसीबत की बारिश और लैंडस्लाइड ने। जगह जगह से पानी बह रहा है तो उसकी वजह से ये सारा लैंडस्लाइड हो रहा है। अब ये रोड ब्लॉक हो चुका है और यहाँ से आना जाना अब बंद, जब तक ये ठीक नहीं होता।
भारी तबाही, जगह जगह पेड़ गिर चुके हैं, लैंडस्लाइड। घरों के ऊपर पेड़ आ चुके हैं। तबाही का मंजर। कुल्लू में आई भारी बाढ़ के कारण जब मौसम साफ हुआ तो उसके बाद कुछ नज़ारा ऐसा था। टिप पर जा रहा है देखो। गाड़ी उसका तो पता नहीं लगा गाड़ी का।
खार के बंदे देखो तो नीचे ही बैठ गए वो, इतना पानी की समस्या हो गई कि बंदे अब थक भी गए पंप मारते मारते। पानी से चलना कि पानी नहीं जंपर काटना पड़ता लाइट या देखो मैं एक पर दे पूरे साफ कर दिए पर देखो भाई को भाई भाई